हेलो गाइस, स्वागत है फिर से एक नई वीडियो में। अगर दोस्तों तुम्हारे फ़ोन की भी आवाज़ बहुत कम आ रही है, तुम अपने फ़ोन में सॉन्ग सुनते हो या वीडियो देखते हो या मूवी देखते हो, पर तुम्हारे फ़ोन के स्पीकर से आवाज़ नहीं आ पा रही है, बहुत ही स्लो आवाज़ आ रही है, तो दोस्तों तुम्हें एक आज ऐसी एप्लीकेशन के बारे में बताऊंगा जिससे तुम अपने फ़ोन की डबल आवाज़ कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, अगर तुम्हारे फ़ोन में 100% वॉल्यूम है तो उस एप्लीकेशन के द्वारा तुम अपने 200% अपने फ़ोन की वॉल्यूम बढ़ा सकते हो। तो अब ये करना कैसे है सब इस वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो को ध्यान से समझना है। उस एप्लीकेशन को कहाँ से इंस्टॉल करना है और उसकी एप्लीकेशन की क्या सेटिंग वगैरह है, सब इस वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो ध्यान से समझना है। अगर वीडियो पर नए हो तो वीडियो लाइक कर लेना और साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे जा करके सेलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों एक चीज़ का ध्यान रखना है, उस एप्लीकेशन से अपनी फ़ोन की वॉल्यूम फुल मत करना, नहीं तो तुम्हारे फ़ोन के स्पीकर की ऐसी तैसी हो जाएगी, क्योंकि उस एप्लीकेशन से तुम अनलिमिटेड अपने फ़ोन की वॉल्यूम बढ़ा सकते हो। तो दोस्तों हमें करना क्या है, ये अपने प्ले स्टोर पर जाना है। प्ले स्टोर पर जाने के बाद यहाँ सर्च बार में आना है। सर्च बार में आने के बाद ये एप्लीकेशन का नाम है, इस पर जैसे ही सर्च करोगे तो हमारे पास काफ़ी सारी एप्लीकेशन शो होने लगेगी। तो अब हमें कौन सी एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी है ध्यान से समझना है। तो ये सेकंड नंबर पे एक एप्लीकेशन आ रही है, तो ये हमने इंस्टॉल कर रखी है, तो इसलिए मेरे लिए ओपन आ रहा है। तुम्हारे लिए इंस्टॉल करने के लिए आएगा, तुम इसे इंस्टॉल करने के बाद इसे ओपन कर लेना है। करने के बाद अब इस एप्लीकेशन की क्या परमिशन है तो सब इस वीडियो में बताऊंगा, तो ध्यान से समझना है। ये लोडिंग ले रहा है। लोडिंग लेने के बाद यहाँ तुम देख सकते हो, पहले तो इसे अपने सॉन्ग्स को अपने अकॉर्डिंग यहाँ ये वॉल्यूम सेट कर सकते हो। करने के बाद जो अगर तुम्हें ज़्यादा बेस चाहिए होगा तो बेस कर सकते हो, ज़्यादा म्यूज़िक चाहिए होगा तो म्यूज़िक सेट कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। करने के बाद यहाँ तुम देख सकते हो, यहाँ अपने अकॉर्डिंग यहाँ वॉल्यूम सेट कर सकते हो। बस ध्यान रखना इस रेड वाले से कम रखना, नहीं तो तुम्हारे फ़ोन के स्पीकर की भी ऐसी तैसी हो जाएगी। दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।